क्या आप जानते हो ये क्या है? इसे बोलते हैं नॉक सेंसर। ये किसी भी इंजन में लगा होता है और इसका काम होता है जो इंजन का वाइब्रेशन है या फिर अनवांटेड साउंड है उसी के फ्रीक्वेंसी को ये डिटेक्ट करता है। तो ये साउंड आता कहां से? देखो, किसी भी इंजन में अगर प्रॉपर फ्यूल का बर्निंग नहीं होता है तो उसके अंदर से एक साउंड आता है जो मेटेलिक साउंड होता है, उसी को हम लोग बोलते हैं नॉकिंग। अगर उसका फ्रीक्वेंसी एक लेवल से ज्यादा होता है तो ये ECU को सिग्नल भेजता है और ECU इस सिग्नल को रीड करता है और इसी सिग्नल के अकॉर्डिंग अपने इंजन टाइमिंग को चेंज करता है ताकि फ्यूल का अच्छे से बर्निंग हो सके। अगर आप ये जानना चाहते हो कि इंजन में और कौन कौन से सेंसर्स लगे होते हैं और उसका क्या फंक्शन है तो ये वाली वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा, आप उसे जाकर के देख सकते हो।